एक बड़े जंगल में एक नन्ही चिड़िया रहती थी जिसका नाम था गुड़िया। गुड़िया बहुत जिज्ञासु और खुशमिजाज थी। उसे हमेशा आसमान को देखना और नई नई जगहों के सपने देखना अच्छा लगता था। एक दिन बारिश हुई। बारिश के बाद आसमान में खूबसूरत इंद्रधनुष निकल आया। गुड़िया ने चमकते हुए रंगों को देखा और बोली, वाह, यह तो 7 रंगों का जादुई पुल है। काश में से पार करके देख पाती कि दूसरी ओर क्या है। जंगल के सारे दोस्त, खरगोश, गिलहरी और तोता हंसकर बोले, गुड़िया, इंद्रधनुष तो बस आसमान में दिखाई देता है, उस पर कोई नहीं चल सकता। लेकिन गुड़िया ने हार नहीं मानी। उसने ठान लिया कि वह उड़कर इंद्रधनुष का रहस्य जरूर जानेगी। वो धीरे धीरे उड़ते उड़ते इंद्रधनुष के करीब पहुंची। जैसे ही वह उसके पास पहुंची, एक प्यारी सी आवाज आई, गुड़िया, मैं इंद्रधनुष का पुल हूं। मुझ पर केवल वे ही जा सकते हैं जिनका दिल सच्चा और हिम्मत से भरा हो। गुड़िया ने साहस से कहा, मैं सिर्फ देखना चाहती हूं कि इस पुल के उस पार क्या है, ताकि अपने दोस्तों को खुशखबरी दे सकूं। जैसे ही गुड़िया ने ये कहा, इंद्रधनुष ने उसे अपने ऊपर बिठा लिया। गुड़िया रंग बिरंगे रास्ते पर उड़ने लगी। वो ऊपर ऊपर जाकर बादलों के पार पहुंची और देखा, वहां एक जादुई बगिया थी जहां हर फूल चमक रहा था और पक्षी गाना गा रहे थे। गुड़िया ने वहां से कुछ रंग बिरंगे फूल चुने और वापस अपने जंगल आई। उसने सबको दिखाकर कहा, देखो, अगर दिल में हिम्मत हो तो कोई भी सपना पूरा किया जा सकता है। सारे जानवर खुशी से झूम उठे। अब जब भी बारिश के बाद इंद्रधनुष निकलता, सारे दोस्त गुड़िया की हिम्मत को याद करते और इस तरह गुड़िया सबकी प्रेरणा बन गई। एक घने जंगल में एक नन्ही गिलहरी रहती थी। उसका नाम था चिंकी। चिंकी को हर चीज बनाना और सजाना बहुत पसंद था, लेकिन एक समस्या थी, उसके पास कभी पेंसिल और रंग नहीं होते थे। एक दिन वह पेड़ से नीचे उतरी तो उसे पत्तों के ढेर में एक चमचमाती जादुई पेंसिल मिली। पेंसिल चमक रही थी और जैसे ही चिंकी ने उससे कुछ बनाया, वह चीज सच में बन जाती। सबसे पहले चिंकी ने एक बड़ा सा अखरोट बनाया और धड़ाम, उसके सामने असली अखरोट आ गया। फिर उसने एक झूला बनाया और पलक झपकते ही झूला पेड़ों पर झूलने लगा। धीरे धीरे जंगल के सारे जानवर उसकी मदद मांगने लगे। खरगोश बोला, मुझे गाजर चाहिए। चिंकी ने तुरंत पेंसिल से गाजर बना दी। बंदर बोला, मुझे सीढ़ी चाहिए, और सीढ़ी तैयार। लेकिन एक दिन तोता चिंकी से बोला, चिंकी, हमें आसमान में रंग चाहिए, इंद्रधनुष बना दो। चिंकी ने पेंसिल उठाई और आकाश में इंद्रधनुष खींच दिया। अचानक पूरा जंगल रोशनी और रंगों से भर गया। अब सब जानवर खुश होकर गाने लगे। चिंकी को समझ आया कि असली मजा सिर्फ अपने लिए बनाने में नहीं, बल्कि सबके साथ मिलकर खुशियां बांटने में है। उस दिन के बाद वो पेंसिल सिर्फ अपने पास नहीं रखती थी, बल्कि सबको देती थी, ताकि हर कोई अपनी अपनी खुशियां बना सके। एक छोटे से गांव के पास घने जंगल में एक नन्हा सा चूहा रहता था। उसका नाम था चिंटू। चिंटू बहुत ही खुश मिजाज था, लेकिन उसे एक परेशानी थी, कोई भी उसकी बातों पर ध्यान नहीं देता था। जब भी वो कुछ कहता, बड़े जानवर हंसकर बोलते, अरे, तू इतना छोटा है, तेरी बात कौन सुनेगा। चिंटू उदास हो जाता। जादुई ढोल की खोज। एक दिन वो जंगल में घूम रहा था कि अचानक उसे पत्तों के ढेर में एक चमकदार ढोल मिला। जैसे ही उसने ढोल बजाया, ढम ढम ढम, जंगल गूंज उठा और सारे जानवर उसकी ओर दौड़ पड़े। बंदर ने पूछा, ये आवाज कहाँ से आई? तोता बोला, इतनी जोर की आवाज तो किसी बड़े जानवर की हो सकती है। लेकिन जब सबने देखा कि ढोल तो चिंटू बजा रहा है, तो सब हैरान रह गए। ढोल का राज। चिंटू ने ढोल फिर बजाया, ढम ढम ढम, और तभी पेड़ों से पके आम गिर पड़े। चिंटू ने खुश होकर कहा, अरे, ये तो जादुई ढोल है। जब उसने तीसरी बार बजाया तो बारिश की बूंदें हल्की हल्की गिरने लगीं। अब सब जानवर तालियां बजाने लगे। मदद का समय। कुछ दिनों बाद नदी का पानी सूख गया। जानवरों को पीने का पानी नहीं मिल रहा था। सभी परेशान थे। चिंटू ने सोचा, क्यों ना मैं अपने जादुई ढोल से मदद करूं। उसने जोर से बजाया, ढम ढम ढम। अचानक आसमान में बादल छा गए और तेज बारिश शुरू हो गई। नदी फिर से भर गई। सारे जानवर खुशी से झूम उठे। सम्मान।
अब जंगल के सभी जानवर चिंटू से कहने लगे, तू भले ही छोटा है, लेकिन सबसे काम का है। चिंटू ने मुस्कुराकर कहा, असल ताकत आकार में नहीं, बल्कि काम और सोच में होती है। जंगल के बीचों बीच एक बहुत बड़ा और ताकतवर शेर रहता था। उसका नाम था सिंघू। सिंघू सच में बहुत बलवान था। जंगल के सारे जानवर उससे डरते थे। लेकिन एक बात सबको परेशान करती थी। वह था बहुत ही आलसी। सिंघू हमेशा कहता, मैं जंगल का राजा हूं, मुझे मेहनत करने की क्या जरूरत, बाकी सब मेरे लिए करेंगे। धूप का दिन। एक दिन बहुत तेज धूप पड़ी। सारे जानवर अपने अपने घर में आराम करने लगे, लेकिन सिंघू पेड़ के नीचे लेटा पसीना पसीना हो गया। वह गरज कर बोला, काश कोई मुझे ठंडी हवा दिला दे। इतने में पास ही बैठी एक छोटी चिड़िया ने सुना। उसने कहा, सिंघू भाई, अगर ठंडी हवा चाहिए तो पेड़ की डालियों और पत्तों से पंखा बना लो। सिंघू ने मुंह बनाकर कहा, नहीं नहीं, मैं राजा हूं, मुझे मेहनत नहीं करनी, तुम ही बना दो। चिड़िया ने सोचा, बेचारा परेशान है। उसने बेलें और पत्ते लाकर एक सुंदर पंखा बना दिया। सिंघू खुश होकर बोला, वाह कितना अच्छा है, तुम बहुत होशियार हो। चिड़िया हंसकर बोली, ठीक है, लेकिन अगली बार तुम्हें खुद बनाना होगा। बारिश का दिन। अगले ही दिन काले बादल छा गए और जोर की बारिश होने लगी। सारे जानवर अपने अपने घरों में छिप गए। सिंघू भीगता रहा और कांपते हुए बोला, काश कोई मेरे लिए छत बना दे। वह फिर चिड़िया से बोला, अरे चिड़िया, जरा मेरे लिए छत बना दो ना। चिड़िया ने सिर हिलाया और बोली, नहीं सिंघू, अब तुम्हें खुद मेहनत करनी होगी। अगर तुम हमेशा दूसरों पर निर्भर रहोगे तो अकेले रह जाओगे। मेहनती शेर। सिंघू पहले तो गुस्सा हुआ, लेकिन फिर उसने सोचा, शायद चिड़िया सही कह रही है, क्यों ना मैं खुद कोशिश करूं। उसने पेड़ की मोटी डालियां तोड़ी, पत्ते इकट्ठे किए और बेलों से बांध दिया। शुरुआत में उसका छोटा सा घर टेढ़ा मेढ़ा बन गया, लेकिन धीरे धीरे उसने मेहनत करके एक मजबूत छप्पर बना लिया। अब वह भी बारिश से बच गया। उसने खुशी खुशी कहा, वाह, मेहनत करने में मजा भी है और गर्व भी। उस दिन के बाद से सिंघू ने तय किया कि वो आलस नहीं करेगा। वो अब दूसरों की मदद भी करने लगा। जंगल के सारे जानवर हैरान थे। अरे, हमारा आलसी शेर तो अब मेहनती और मददगार बन गया। और चिड़िया मुस्कुराकर बोली, देखा सिंघू, मेहनत का फल कितना मीठा होता है। जंगल में एक दिन बारिश शुरू हुई। सब जानवर अपने अपने घरों में छुप गए, लेकिन मोर नीलू बारिश में नाचने लगा। उसके पंख चमक रहे थे और बारिश की बूंदें मोती जैसी लग रही थीं। शेर राजा वीरेंद्र पास ही बैठा देख रहा था। उसने सोचा, ये तो सच में बहुत सुंदर नाचता है, काश मैं भी ऐसे नाच पाता। अगले दिन शेर ने मोर से कहा, मुझे नाचना सिखाओ। पहले तो मोर हंस पड़ा, राजा जी, आप इतने ताकतवर हो, नाचते हुए जरा भी अजीब लगेंगे। लेकिन शेर ने जिद की तो मोर ने सिखाना शुरू किया। शेर ने पहले पांव हिलाए, फिर पूंछ हिलाई, फिर एक अजीब सा घूमने लगा। जंगल के सब जानवर हंस हंसकर लोटपोट हो गए, लेकिन शेर बुरा नहीं माना, बल्कि उसने कहा, आज मैंने सीखा कि हंसना, सीखना और कुछ नया करना भी ताकत का हिस्सा है। उसके बाद बारिश में हर साल बारिश नृत्य दिवस मनाया जाने लगा, जिसमें शेर और मोर दोनों साथ नाचते थे। एक बार की बात है, जंगल का राजा शेर, राजा वीर, बहुत अकेला हो गया था। उसे कोई दोस्त नहीं मिलता, क्योंकि सभी जानवर उससे डरते थे। शेर सोचता, काश कोई ऐसा होता जो मुझसे डरे नहीं और मेरा सच्चा दोस्त बने। एक दिन एक नटखट बंदर बब्बू पेड़ पर बैठा शेर को देख रहा था। वो नीचे आया और बोला, राजा जी, क्या आप मुझसे दोस्ती करेंगे? शेर को पहले तो हंसी आई। तुम इतने छोटे, कमजोर और शरारती हो? बंदर बोला, मैं छोटा जरूर हूं, लेकिन दिल बड़ा है। दोस्ती में दिल की बात देखी जाती है, ताकत नहीं। शेर को बंदर की बात पसंद आई, वो मान गया। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। शेर गुस्से में होता तो बंदर उसे हंसा देता,
शेर उदास होता तो बंदर मजेदार कहानी सुनाता। एक दिन शेर बीमार पड़ गया। सभी जानवर दूर रहे, लेकिन बंदर रोज उसके लिए फल लाता, सिर पर पानी रखता और सेवा करता। शेर ठीक हो गया और सब जान गए कि बंदर बब्बू उसका सबसे अच्छा और सच्चा दोस्त है। बहुत समय पहले की बात है। एक घने जंगल में सिंघू नाम का एक शेर रहता था। वो बहुत ही ताकतवर और अहंकारी था। रोज जंगल के जानवरों में से एक को मारकर खा जाता था। सब जानवर डर के मारे कांपते रहते थे। फिर एक दिन सब जानवरों ने मिलकर शेर से विनती की, हे जंगल के राजा, कृपया रोज एक जानवर को खाने के लिए बुला लिया करो। हम खुद तुम्हारे पास भेज देंगे, पर कृपया और किसी को बिना बात ना मारो। शेर मान गया। अब रोज एक जानवर उसके पास भेजा जाने लगा। एक दिन बारी आई चिंटू खरगोश की। वो बहुत ही चालाक था। उसने सोचा, अगर मैं ऐसे ही मारा गया तो इससे अच्छा है कि कुछ दिमाग लगाऊं। वह धीरे धीरे चलकर शेर के पास पहुंचा। शेर गुस्से से दहाड़ा, इतनी देर क्यों हुई? चिंटू बोला, महाराज, मैं तो समय पर आ रहा था, लेकिन रास्ते में एक और शेर ने मुझे रोक लिया और कहा कि वो असली जंगल का राजा है। शेर गुस्से से बोला, क्या? मेरे जंगल में दूसरा शेर? ले चल मुझे उसके पास। चिंटू उसे पास के एक कुएं तक ले गया। शेर ने कुएं में झांका तो उसे पानी में अपनी ही परछाई दिखी। उसने सोचा, ये वही दूसरा शेर है, और गुस्से में दहाड़ता हुआ कुएं में कूद गया। शेर पानी में डूब गया। जंगल के सारे जानवर बहुत खुश हुए और चिंटू खरगोश को सबने मिलकर जंगल का हीरो कहा।